वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद आसिफ। आप देख रहे हैं आसिफ ब्यूटी टिप्स एंड मेडिसन। तो दोस्तों, एक सिरप लेकर हाजिर हुआ हूँ कफ कोल्ड लेक्सियर के नाम से। इसके जो बेनिफिट हैं वो हैं फलून, फेवर, कफ एंड कोल्ड वगैरह। इसकी मुकम्मल वीडियो देखने के लिए मेरा यूट्यूब चैनल का विज़िट करें। आपको वहाँ पर आपकी तमाम मालूमात मिलेगी। यह एविड कंपनी का होता है, हर अच्छे मेडिकल स्टोर से मिलेगा। यह वीडियो किसी प्रमोशन के लिए नहीं बनाई गई, बल्कि एक मालूमाती वीडियो है। आपसे इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।